नमस्कार दोस्तों, प्योर आयुर्वेद में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो हमने बताया था आपको दाहत रोग के संबंधित कुछ जानकारियाँ। आज बताने जा रहे हैं हम दोस्तों, पेट में गैस रहना, भूख ना लगना, काली खांसी, तीनों ही रोग दोस्तों बहुत ही खतरनाक हैं। और इससे पहले बता दें, हम जो भी अपने चैनल पर वीडियो डालते हैं आजमाइश की हुई डालते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो, सब्सक्राइब कर लें, इससे कि आने वाले वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाएं। जी हाँ दोस्तों, अब आते हैं अपने मेन टॉपिक पर। जी हाँ दोस्तों, छोटी पीपल जो मैंने पहले से पीस करके रखी है। ये है काला नमक जो पहले से पीस के रखा है। ये है अदरक, ये है शहद जो आपके घर में आसानी से मिल जाएगा। ये सामान अदरक किस तरह डाला जाएगा ये मैं बताता हूँ। भूज करके डाला जाएगा, अभी दिखाता हूँ भूज करके मैं। ये अदरक भुज चुका है, इस तरह ही भूजा जाता है दोस्तों घरों में जो आलू भूजते हैं। अब जी मैं खलड़ में कूट करके दिखाऊंगा। जी अदरक कूट चुका है, अब इसे हम गिलास में निकाल लेते हैं। अब इसमें हम 1 चम्मच शहद डालेंगे। आप कोई भी कंपनी का शहद ले सकते हैं, ये सर्दी से जम चुका है। इसमें तो अब पीपल डाल देंगे जो हमने पीसी है, और थोड़ा सा इसमें नमक डाल देंगे काला पिसा हुआ। जी बस, अब मिला करके तैयार है। जी मैंने आपको थोड़ी सी बना करके दिखाई है, आप ज़्यादा भी बना सकते हैं। बना करके रख लो। पेट में गैस रहती है, जब भूख नहीं लगती, जब खांसी है, तो आप बच्चों को खिलाइए, आप भी खाइए। बहुत ही बेहतरीन दोस्तों दवा है ये, घर में बना के रख लीजिए। बहुत ही कारगर नुस्खा है ये। आशा करता हूँ आपको ज़रूर पसंद आया होगा ये। तो हमारे इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करें, जाके के इस नुस्खे का आपके दोस्ती फ़ायदा उठा सकें। और लाइक कमेंट करते रहें, इससे कि हमें उम्मीद बनी रहती है आगे काम करने के लिए। आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लें प्लीज़। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए नमस्कार।